सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो। तो आज हम बनाने वाले हैं गोभी के पराठे। तो कुछ ऐसा था कि लेज़ी था सब कुछ और बीमार थे सब, तो कुछ खाने का या करने का कुछ मन नहीं कर रहा था। तो फिर मैंने ये सोचा, पापा गोभी लेके आए थे बहुत सारी, तो इनका कुछ किया जाए। तो मैंने गोभी ली, इनको अच्छे से घिसा, उसके बाद अनियन ग्रीन चिली डाल के इनको एक पैन में ऑयल डाल के इनको भून लिया था मैंने, हल्के से स्पाइसेस डाल के। फिर मैंने आटा लिया, उसके पेड़े बना के इसको फीलिंग्स को उसमें आटे में डाला और अच्छे से बेल लिया और घी में दोनों तरफ से इसको अच्छे से सेक लिया था, क्रिस्पी कर लिया था। उसके बाद मैंने ग्रीन चटनी और कर्ड के साथ इसे सर्व किया था। बहुत ही यम्मी बनता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।